वीडियो में सभी का स्वागत है भाई। कैसे हो आप सभी। तो डी ट्रिपल एस बी के आंसर की आ चुके हैं। पहले तो ये पात्रों की और फिर एमटीएस जो इतनी ज़्यादा शिफ्ट हुआ हुआ उसकी भी आ चुकी है। तो आप मेरे पास अपनी आंसर की जरूर शेयर करना यहाँ पर @दीपक शर्मा मैथ्स 1। ठीक है, बहुत सारों ने भेज भी दी है, आप ने अगर नहीं दी है तो आप भेज देना। ठीक है, उसके अलावा ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप इसको जरूर ज्वाइन करना। यहाँ पर बेस्ट क्वेश्चंस की वीडियो मैं जल्दी ही लेके आऊँगा, उसकी पीडीएफ भी यहाँ पे शेयर करूँगा टेलीग्राम पे। इसके अलावा ये मेरा यूट्यूब चैनल है दीपक शर्मा मैथ्स, आप इसको जरूर सब्सक्राइब करना। डी ट्रिपल एस बी के जितनी मेहनत मैं करने लग रहा हूँ इतना और कोई टीचर नहीं करने लग रहा है। टॉप 50 मैथ्स रिपीटेड टाइप्स की वीडियो मैंने यहाँ पे करवा रखी है। ये कोर्ट अटेंडेंट के मॉक टेस्ट, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट के, उसके अलावा जो बेस्ट क्वेश्चंस है, अब आपका जून से सितंबर तक के जो भी पेपर हैं उसमें ये क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो आप डी ट्रिपल एस बी पेपर से ये सारे के सारे बेस्ट क्वेश्चंस कर सकते हो।